दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है हमें हिचकी क्यों आती है? क्या आप भी सोचते हैं कि हमें कोई याद कर रहा है इसलिए हमें हिचकी आती है? तो आप गलत है। विज्ञान इसके पीछे कुछ और ही कहता है। दरअसल हिचकी आपके शरीर के सबसे निचले हिस्से डायाफ्राम से आनी शुरू होती है। डायाफ्राम ये फेफड़ों और पेट के बीच में स्थित एक मांसपेशियां होती हैं। आमतौर पर जब आप सांस लेते हैं तो डायाफ्राम इसे नीचे की तरफ खींचता है और सांस छोड़ने पर ये वापस आराम की स्थिति में आ जाता है। डायाफ्राम एक तय तरीके से अपना काम करता है, लेकिन जब इसे कोई दिक्कत महसूस होती है तो इसमें ऐंठन होने लगती है। इसकी वजह से हवा गले में अचानक रुक जाती है, जिससे आवाज निकलने में दिक्कत होती है। वोकल कॉर्ड में अचानक आई इस रुकावट से हिच जैसी आवाज आती है, जिसे हम हिचकी आना कहते हैं। तो अब जानते हैं हिचकी आने के क्या कारण होते हैं। हिचकी आने की कई वजह हो सकती हैं। इसमें कुछ शारीरिक होती हैं तो कुछ मानसिक। ऐसा इसलिए होता है कि तंत्रिका में आई दिक्कत दिमाग और डायाफ्राम से जुड़ी है। बहुत ज्यादा और जल्दी खाने की वजह से भी हिचकी आती है। ज्यादा नर्वस या उत्साहित होने, कार्बोनेटेड ड्रिंक या बहुत अधिक शराब पीने से भी हिचकी आती है।